तोता और उसका बच्चा रेगिस्तान से एक छोटा सा पानी का बीज लाते हैं और गड्ढा खोदकर उसे लगाते हैं। फिर कुछ ही दिन में उस बीज से पानी का पेड़ बड़ा होता है और उस पर ठंडे पानी की बूंदें झूलने लगती हैं। तोता और उसका बच्चा उन बूंदों को बाल्टी में भरते हैं और दोनों मिलकर एक सुंदर पानी का तालाब बनाते हैं। फिर बड़ा तोता एक बड़ा सेब लेकर आता है और दोनों तोते पानी के तालाब के पास बैठकर मजे से खाते हैं। लेकिन तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने उसके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया।